हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं रिंकू ज्ञान प्रभा चैनल के न्यू वीडियो में आपका स्वागत करती हूँ। सर्दियों के मौसम आते ही हमारे छोटे छोटे बच्चों को अत्यधिक सर्दी खांसी जुकाम होने लगता है। सर्दी खांसी जुकाम से बचने के लिए कुछ घरेलू उपायों के बारे में आप लोगों से चर्चा करूंगी। उपाय नंबर 1, तुलसी के 4-5 पत्ते लेकर बढ़िया से इसे धोकर साफ कर लें। करने के बाद 4-5 तुलसी के पत्तों को 1 कप पानी में देकर उबाल लें। उबालने के बाद जब पानी 2-3 चम्मच बचे तब उसे उतारकर ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद इस मिश्रण में आप 1 चम्मच मधु मिलाकर बच्चों को पिलाएं। इससे सर्दी खांसी जुकाम में बच्चों को काफी हद तक राहत मिलती है। उपाय नंबर 2, आडूसा या वसा का पौधा जो होता है, इनके पत्ते बहुत ही गुणकारी होते हैं। औषधीय पौधा है ये। इस पौधे के जो नए पत्ते होते हैं, आप 2 पत्ते लेने के बाद तुलसी के 3-4 पत्ते लेकर बढ़िया से धोकर दोनों पौधों के पत्ते को बढ़िया से साफ कर लें। साफ करने के बाद 1 कप पानी में इन दोनों पौधे के पत्तों को उबाल लें। जब 2-3 चम्मच पानी बचे आप इसे उतारकर ठंडा कर ले। ठंडा करने के बाद आडूसा या वसा, बाशक पत्ता जिसे बोलते हैं, इसके पत्ते और तुलसी के पत्ते और पानी द्वारा बनाए गए इस मिश्रण को ठंडा हो जाने के बाद 1 चम्मच मधु के साथ मिलाकर बच्चों को सुबह शाम पिलाएं। इससे बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम में बहुत हद तक राहत मिलती है। इसके अलावा भी आप बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम के समय, जब बच्चे अत्यधिक सर्दी खांसी जुकाम से परेशान होते हैं, उस समय आप सरसों तेल लेकर उसमें 8-10 लहसुन की कलियां दे दें और थोड़ा सा ज्वाइन उसमें देकर उस तेल को उबालें। उबालने के बाद सरसों तेल, लहसुन, अजवाइन का ये जो तेल है, इसे ठंडा होने दें। होने के बाद हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा जो गर्म रहे उससे बच्चे के शरीर में बढ़िया से तेल मालिश करें। इससे कि बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम में बहुत हद तक लाभ होता है। यदि आपके बच्चे का सर्दी खांसी जुकाम बहुत अधिक बढ़ जाए तो मैं आपको यह सलाह दूंगी कि आप जरूर इसे डॉक्टर के पास दिखा दें। मेरा यह वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें। अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं या पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि मेरे द्वारा बनाया गए हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपके समक्ष आता रहे। आज तक के लिए इतना ही। धन्यवाद।